सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि लेटेस्ट खबरों के वीडियो आपको मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। मौसम से जुड़ी हर जानकारी को पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन दबाकर। राजस्थान में 10 दिन से गर्मी का दौर लगातार जारी है। 5 से 6 जुलाई को मानसून की आहट के बाद बारिश न होने से एक बार फिर गर्मी बढ़ने लगी है। प्रदेश में 13 शहर ऐसे हैं जहां तापमान 35 डिग्री से ऊपर बना हुआ है। वहीं राजधानी जयपुर में बीती रात पारा 28.9 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग की माने तो अभी तक एक हफ्ते में प्रदेश में बारिश की कोई उम्मीद नहीं है, जिससे गर्मी बढ़ने के आसार हैं। मानसून कमजोर पड़ने और बारिश का क्रम टूटने के एक बार फिर तापमान में बढ़ोतरी, साथ ही उमस का असर भी तेज होने लगा है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में कहीं भी एक हफ्ते तक बारिश की उम्मीद नहीं है। जयपुर में करीब एक हफ्ते देरी से पहुंचे मानसून बादल न तो गरजे और न ही बरसे। जुलाई के पहले हफ्ते में जिले के आसपास इलाकों में जरूर हल्की हल्की बारिश हुई थी, लेकिन जयपुर में नहीं हुई थी। क्यों कमजोर पड़ रहा है यह मानसून? मानसून विशेषज्ञों के अनुसार पिछले दिनों बंगाल की खाड़ी में एक साइक्लोनिक सिस्टम मानसून मजबूत होकर आगे बढ़ रहा था और वह अब कमजोर पड़ गया। इसकी वजह से मानसून की एंट्री बारिश नहीं हुई है। बंगाल की खाड़ी में एक सिस्टम और बन रहा है, जिसके चलते अगले हफ्ते राजस्थान में अच्छी बारिश होने की संभावना है। दोस्तों, ऐसी ही खबरें जानने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन दबाकर, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ आप शेयर कर सकते हो।